ये चाय मत पीना। अरे जागृत, चाय क्यों नहीं पी रहे तुम? पता है कितनी स्पेशल चाय है? मैंने इसमें अदरक वगैरह, लौंग वगैरह हर चीज डलवाई है, स्पेशल तुम्हारे लिए बनाई है ये आदमी चाय पीने से मना कर देता है, लेकिन लड़की के बहुत कहने के बाद ये लड़का कफ को बदल देता है और दोनों हंसी हंसी चाय पी लेते हैं। जैसी यह लड़की चाय पीती है, लड़की बेहोश हो जाती है। फिर इस लड़की के साथ ये लड़का कुछ ऐसा काम किया जिसे देखने के बाद आप हैरान हो जाओगे। आगे क्या हुआ उसे देखने से पहले। छोटे छोटे हैं, आप लोग लाइक फॉलो कीजिएगा। पापा मर गया, हम लोग कोई सहारा नहीं है, कोई साथ नहीं देता है, इसलिए पापा के याद में रो रहे हैं। आप लोग लाइक फॉलो कीजिएगा। फिर यह आदमी नौकरी को धन्यवाद कहने लगता है और कहता है कि मैं आपकी वजह से बच गया।